ସୁପ୍ରଭାତ ପିଲାମାନେ, ଆଜି ଆମେ ଚତୁର୍ଥ ଶ୍ରେଣୀର ମାନସଙ୍କ ବହିର ଭଗ୍ନାଂଶ ଉପରେ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଭଗ୍ନାଂଶ ହେଲା କ'ଣ ଉପରେ ଆଲୋଚନା କରିବା? ତା ଭଗ୍ନାଂଶ ତୁମେ କ୍ଲାସ ଥ୍ରୀରେ ବୋଧେ କିଛି ପଢ଼ିଥିବ, ଭଗ୍ନାଂଶ ବିଷୟରେ କିଛି ଧାରଣା ପାଇଥିବ। ମୁଁ ଆଉ ଥରେ ସେ ଭଗ୍ନାଂଶ ଉପରେ କିଛି ଧାରଣା ଦେଉଛି। ପିଲେ, ଯଦି ଆମ ପାଖରେ ଗୋଟିଏ ରୁଟି ଅଛି, ଏ ଗୋଟାଏ ରୁଟି, ତାକୁ ଆମେ କ'ଣ ଲେଖୁଛେ? ଏକ ଲେଖୁଛେ। ମନେକର ସପୋଜ ଗୋଟେ ପିଲା ଗୋଟିଏ ରୁଟି ଖାଇଲା, ତେଣୁ ଆମେ ତାକୁ ସଂଖ୍ୟାରେ ଲେଖୁଛେ ଏକ। ଯଦି ସେ ପିଲା ଗୋଟାଏ ରୁଟିର ଅଧା ଖାଇଲା କିମ୍ବା ଗୋଟାଏ ରୁଟିର ଚାରି ଭାଗରୁ ଭାଗେ ଖାଇଲା, ତାହେଲେ ତାକୁ ଆମେ କ'ଣ ଲେଖିବା? ଗୋଟାଏ, ଦିଟା, ତିନିଟା, ଚାରିଟା ଏମିତି ଯଦି ଥିଲେ, ତାହେଲେ ତାକୁ ଆମେ ଏକ, ଦୁଇ, ତିନି, ଚାରି ସଂଖ୍ୟା ଦ୍ୱାରା ସୂଚାଇ ପାରିବା। ଯଦି ଗୋଟାଏ ଜିନିଷର ଅଧା ବା ତାର ଚାରି ଭାଗରୁ ଭାଗେ, ବୁଝିଲା, ଅଧା ହଉଛି ଗୋଟାକ, ଗୋଟାଏ ଜିନିଷର ବା ଗୋଟାଏ ରୁଟିର ଅଧା ଏଇଟା ବା ତାର ଚାରି ଭାଗରୁ ଭାଗେ, ଏଇ ଏତିକ ଯଦି ଥାଏ, ତାହେଲେ ତାକୁ ଆମେ କେଉଁ ସଂଖ୍ୟା ଦ୍ୱାରା ସୂଚାଇବା? ନା, ତାକୁ ଆମେ ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟା ଦ୍ୱାରା ସୂଚାଇବା ତାକୁ ଆମେ କହିବା ଭଗ୍ନାଂଶ ବା ଭଗ୍ନ ସଂଖ୍ୟା। ଏଇଟାକୁ ଆମେ ସୂଚାଇବା ଏକ ବାଇ ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା। ଏଇଟାକୁ କାହାକୁ ସୂଚାଇବା? ଏକ ବାଇ ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା। ଏଇଟା ହଉଛି ଅଧା ବା ଦୁଇ ଭାଗରୁ ଭାଗେ, ଏଇଟା ହଉଛି ଚଉଠ ବା ଚାରି ଭାଗରୁ ଭାଗେ। ଏଇଟାକୁ ଏକ ବାଇ ଚାରି ଦ୍ୱାରା ସୂଚାଇବା। ତାହେଲେ ଏକ ବାଇ ଦୁଇ, ଏକ ବାଇ ଚାରି ଏମାନଙ୍କୁ କ'ଣ କହିବା? ନା ଭଗ୍ନାଂଶ ବା ଭଗ୍ନ ସଂଖ୍ୟା। ତାହେଲେ ଭଗ୍ନାଂଶ ବା ଭଗ୍ନ ସଂଖ୍ୟା କ'ଣ ବୁଝିପାରିଲ? ଗୋଟିଏ ବା ଏକାଧିକ ଜିନିଷ ମାନଙ୍କର ସମୂହରୁ କିଛି ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ପରିମାଣର ଜିନିଷକୁ ଆମେ ଯଦି ନେବା, ଗୋଟିଏ ଜିନିଷ ଅଛି ତାର କିଛି ଅଂଶ ଯଦି ନେବା, କିମ୍ବା ଏକାଧିକ ଜିନିଷ ଅଛି, ଗୁଡ଼ାଏ ଜିନିଷ ଅଛି, ତାଠୁ କିଛି ଅଂଶ ନେବା, ତେଣୁ ଯେତିକି ଅଂଶ ଆମେ ନେଲେ ତାକୁ ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟା ଦ୍ୱାରା ସୂଚା ଯାଏ ତାକୁ ଆମେ ଭଗ୍ନାଂଶ ବା ଭଗ୍ନ ସଂଖ୍ୟା ବୋଲି କହିବା। ଯଦି ଗୋଟାଏ ଜିନିଷ ଅଛି ତାର ଅଧା ଆମେ ନେଲେ ବା ଚାରି ଭାଗରୁ ଭାଗ ନେଲେ ବା ତିନି ଭାଗରୁ ଭାଗ ନେଲେ କିମ୍ବା ପାଞ୍ଚ ଭାଗରୁ ଦୁଇ ଭାଗ ନେଲେ, ତେଣୁ ଗୋଟିଏ ଜିନିଷର କିଛି ଅଂଶ କିମ୍ବା ଏକାଧିକ ଜିନିଷ ଯଦି ଅଛି ତା ଭିତରୁ କିଛି ଜିନିଷ ଯଦି ଆମେ ନେବା, ତାହେଲେ ତାହାକି ତା ସମୁଦାୟ ଅଂଶର ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟା ଦ୍ୱାରା ପ୍ରକାଶ କରେ ତାକୁ ଆମେ କ'ଣ କହିବା? ଭଗ୍ନାଂଶ ବା ଭଗ୍ନ ସଂଖ୍ୟା ବୋଲି କହିବା, ବୁଝିଲା। ଆଚ୍ଛା, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଭଗ୍ନାଂଶ କେତେ ପ୍ରକାର ଆଲୋଚନା କରିବା। ପିଲାମାନେ, ଭଗ୍ନାଂଶ ତିନି ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ କରାଯାଇଛି। ଭଗ୍ନାଂଶ ତିନି ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ କରାଯାଇଛି। କ'ଣ କ'ଣ? ନା, ଏକରେ ପ୍ରକୃତ ଭଗ୍ନାଂଶ, ଦୁଇରେ ଅପ୍ରକୃତ ଭଗ୍ନାଂଶ, ତିନିରେ ମିଶ୍ର ଭଗ୍ନାଂଶ, ତାହେଲେ ପ୍ରକୃତ ଭଗ୍ନାଂଶ, ଅପ୍ରକୃତ ଭଗ୍ନାଂଶ, ମିଶ୍ର ଭଗ୍ନାଂଶ, ବୁଝିଲା। ପ୍ରକୃତ ଭଗ୍ନାଂଶ କାହା କହିବା? ଯେଉଁ ଭଗ୍ନାଂଶର ଲବ ସାନ ହର ବଡ ତାକୁ ଆମେ କହିବା ପ୍ରକୃତ ଭଗ୍ନାଂଶ। ଉଦାହରଣ ଏକ ବାଇ ଦୁଇ,
एक बाई तीन दुई बाई पांच पांच बाई आठ इत्यादि जो भग्नांश लब लब क्या कह उपर संख्या पे मन रखा भग्नांश दीटा संख्या था तले था उपरे था उपर संख्या टी कह लब भग्नांश तल संख्या कौन कहवा हर बोली कह बुझा गोटे भग्नांश दुईटी संख्या था उपर टी आम कह लब तल टी कह हर तेणु जो भग्नांश लब सान हर बड़ उपर संख्या सान तल संख्या बड़ा कौन कह प्रकृत भग्नांश बोली कह बुझेगा अप्रकृत भग्नांश अप्रकृत भग्नांश तार उल्टा जो भग्नांश लब बड़ हर सान लब बड़ हर सान अप्रकृत भग्नांश लब टा बड़ संख्या हम हर टा सान संख्या हम बुझा कौन कह अप्रकृत भग्नांश अच्छा मिश्र भग्नांश क्या कह ना मिश्र भग्नांश हम अप्रकृत भग्नांश गोटे रूप तेणु अप्रकृत भग्नांश लिखी पांच बै दु अप्रकृत भग्नांश तार अन्य एक रूप हूँ मिश्र भग्नांश बुझा केमी मिश्र भग्नांश पाइबा देख सपोज देखो पांच बै दुई आपको मिश्र भग्नांश के प्रकाश किया जेहे लबटा बड़ अच्छे हर टा सान अच्छे तेज लब को हर द्वारा हर हला लब को हर द्वारा हर हर पड़ू भाग बड़ ना दुई जुड़े चार भाग शेष पड़ा एक तेनाली भाग फल दुई पड़ी भाग शेष बढ़ला के एक तुम आपको ये लिखा दुई पूर्ण एक बारि के हर दुई भाज के दुई तेनाली पांच बै दुई गोटे अप्रकृत भग्नांश मिश्र भग्नांश प्रकाश करके लिखा ना दुई पूर्ण एक बारि दुई बुझेगा ये जो दुईटा है भागफल भागफल जी पूर्ण संख्या से बुझेगा भाग शेष जी रभक्त भाज बा हर बुझेगा तेणु दुई पूर्ण एक बारि दुई तेणु दुई पूर्ण एक बारि दुई ये गोटे मिश्र भग्नांश आपको मिश्र भग्नांश कहीं कहते भग्नांश पूर्ण संख्या मिसिक अच्छे तेनाली कौन कह मिश्र भग्नांश देख पे ये दुई हूँ गोटे पूर्ण संख्या गोटिकिया संख्या एक बै दुई हूँ गोटे भग्नांश भग्न संख्या जेहतु दीजा मिसाइक अच्छी मिसिक अच्छी तेनाली कह मिश्र भग्नांश तेणु पांच बै दुई मिश्र रूप मिश्र भग्नांश रूपटी हूँ दुई पूर्ण एक बै दुई सेमती मिश्र भग्नांश कहला देख तीन बै दुई मिश्र भग्नांश कहे तीन को दुई दे भाग फल दुई के दुई भाग शेष एक बढ़ला तेनालीटा मिश्र भग्नांश लिखे भाग फल जी रहा हूँ पूर्ण संख्या एक हूँ अच्छी भाग फल एक लेखा बढ़ला के एक विभक्त भाजक के दुई एक पूर्ण एक बै दुई से सात बै पांच मिश्र करा कि हम सात को पांच रहा पांच के पांच दुई बढ़ीगला तेणु पूर्ण संख्या हूँ एक भाग फल एक अच्छी भाग शेष दुई विभक्त भाज हमें पांच तेणु एक पूर्ण दुई बै पांच बुझेगा तेणु ये हूँ मिश्र भग्नांश तेणु आम जानते भग्नांश हूँ तीन भाग प्रकृत भग्नांश अप्रकृत भग्नांश मिश्र भग्नांश प्रकृत भग्नांश जो भग्नांश लब सान हर बड़ सी हूँ प्रकृत भग्नांश अप्रकृत भग्नांश हूँ जो भग्नांश लब बड़ हर सान मिश्र भग्नांश हूँ अप्रकृत भग्नांश गोटे रूप हला जो गोटे पूर्ण संख्या गोटे भग्नांश मिसिक थाए आम पांच बै दुई को मिश्र भग्नांश प्रकाश कले दुई पूर्ण एक बै दुई तीन बै दुई को मिश्र भग्नांश प्रकाश कले एक पूर्ण एक बै दुई
सात बाई पांच को मिश्र भग्नांश प्रकाश कले एक गुण दुई बाई पांच पिला मैंने मन रखा आगे कौन पढ़ुची मुझे दुई पूर्ण जी पूर्ण संख्या दुई दुई पूर्ण एक बाई दुई एक पूर्ण एक बाई दुई एक पूर्ण दुई बाई पांच ये भाव में पढ़ा सब बुझे पिला मैं अच्छा ताले पिला ने हमें एक नंबर की आलोचना करबा मानसन कोइला एक बाई तीन और तीन बाई नौ दल को क्यों भग्नांश कुआ जीवो एक बाई तीन और तीन बाई नौ को क्यों भग्नांश कुआ जीवो पिले एक देखिबा जदि एटी लब सम हरबड़ होना नहीं ताले दीटा भग्नांश प्रकृत भग्नांश ताले दुर्गु प्रकृत भग्नांश कहिया प्रकृत भग्नांश कहिबा होला दुई नंबर गोटे भग्नांश किपरि लघिष्ट करा जाय नगर भग्नांश किपरि लघिष्ट करिबा तार लघ हर साधारण गुणनक द्वारा भाग करी आम लघिष्ट करिबा गोटे भग्नांशर लब ओ हरर साधारण गुणनियोग द्वारा साधारण गुणनियोग द्वारा द्वारा लब ओ हर को भाग करी लघिष्ट करा जाए हला बुझौ ना अच्छा नेक्स्ट जीवा अच्छा तापर तला तीन नंबर दुई बाई तीन रो चार की सम भग्नांश लेख दुई बाई तीन रो चार की सम भग्नांश हला सम भग्नांश पिला के पाइबा ना लब आ हर रे समान संख्या गुणिबा बुझला एक गुणी हम चाहिए एक गुणी था कि दुई गुणी के काहे कि ना मोर गुणफल गुटे आसीबो अलग संख्या दुई और तीन छाड़े यदि मु एक एक गुणी दे था तो से दुई बाई तीन आस्था था तो बिला मैं मन रखिबे सम भग्नांश के पाए भग्नांश मन रख बिला मैंने सही भग्नांश लब आ हर रे समान संख्या गुणी गुणी जीवो दुई तीन चार पांच छ चार जाए जहां गुणी कर लब जहां गुणुव हर से गुणिले जो गुणफल पाइब जो नूतन भग्नांश की पाइब सी हूँ गोटे सम भग्नांश देख ये लब आ हर से दुई गुणी दुई बाई तीन दुई गुणी लब आ हर दुई गुण दुई बृहत तीन गुण दुई के चार बाई छोटे भग्नांश तीन गुणीबा नब्बे गुणिली तीन हरें गुणिली तीन दु तीन छ भग्नांश गुण जानते लब को नब्बे गुण हम हर को हर गुण हाला सहित गुण हम आपको सहित गुण हम बुझे छपर से चार गुणीबा
से देखि देखो हरटा देछि लोकटा देले बुझला ताले हर केते अछि मूल हर 6 बर्तन अछि केते 24 ताले 6 रे केते कोइले 24 हर 6 चौ 24 4 उठिले ताले मूल हर रे 4 गुना गुइले 24 पाइला सेइ परे मूल लग रे 5 मध्ये गुइले आ ए लगटा पाइला 5 रे 4 गुइले केता हो 5 20 एटी मूल हर रे 4 गुना आइछि मूल लग रे मध्य 4 भागला 5 रे 4 गुइले 20 20 रे 24 तापर एक कोटा छोवाई दोसर ड्यास भाई बाईसी देखो एक छोवाई एक क्या रहा इटा एक क्या रहा बोले ड्यास भाई बाईसी इटा ऑक्टोबर भाई ड्यास अब आप इटे देखिए चौबीस भाई चौबीस छोवाई एक क्या रहेगा अच्छा इतने कितने हैं हॉर्न की 22 हो ची एक आर कितने गुना ले 22 दूरी गुना ले तो उस हॉर्न मध्य तो ये गुनी जाना छोप में ना रहो अच्छा इतने हॉर्न बाबा कितने ची 18 हॉर्न कितने गुनी ले 18 पर 3 तो एक आर 3 गुनी जो है 33 हल्ला अब इधर तो दे दीजिए अच्छा बहुत अच्छा 4 बाई डैश 8 बाई 14 डैश बाई 21 16 बाई 28 ये देखो पिला माने 4 एठी अछि 8 4 रो केते गुणा 8 2 गुणा त 4 2 गुणा आइछ एथिरे मध्य 2 गुणिले 14 हो तले गोटे संख्या रे 2 गुणिले 14 को संख्या रे 2 गुणिले 14 ना 7 7 गुणिले 14 अच्छा तले एथि हो केते 7 वर्तमान एथि अछि 21 तले मूल हर होछि 7 7 रे केते गुणिले 21 3 तेनु लग रे गुणि देबा 3 4 12 हे गला बुझला अच्छा तापरे सात नंबर कर जाए तो पिला मैंने समय है जी जी आसंदा पीरियड रे हमें सात नंबर तो करिबा तो एकदम लो एक नंबर रु 6 नंबर पर्यंत कर हला